अस्सलाम वालेकुम। तो कल मुझे मेरी वीडियो पे एक डॉक्टर का कमेंट आया और मुझे बहुत खुशी हुई जब उन्होंने रिक्वेस्ट की कि आप स्टेथोस्कोप के साथ हिजाब स्टाइल करके दिखाएं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले मैंने एक लॉन हिजाब का यूज़ करके ऊपर से थोड़ा सा फोल्ड कर लिया है। एक बात आप याद रखें कि अपनी कैप को ईयर्स के ऊपर ना रखें। अब आपने क्या करना है, टॉप ऑफ द हिजाब को पिन की हेल्प से सिक्योर कर लेना है। इसके बाद अब मैं ऊपर से लेयर्स बनाने स्टार्ट करूंगी। आप अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से जितनी लेयर्स सूट करें उतनी बना सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं सेकेंड लेयर को फर्स्ट लेयर से ओवरलैप कर रही हूँ एंड इसी तरह मैं थर्ड लेयर को भी सेकेंड लेयर पर ओवरलैप कर लूँगी। अब पिन्स की हेल्प से दोनों साइड्स पर सिक्योर कर लें। इसी तरह अगर आपकी भी कोई रिक्वेस्ट हो या कोई सजेशन हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मुझे बहुत खुशी होती है। और चाहे आप डॉक्टर हैं या किसी भी प्रोफेशन से हैं, अगर आप टाइम निकाल के मेरी वीडियो देख रहे हैं तो ये मेरे लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। ओके, अब दोनों साइड्स की लेयर्स को सिक्योर करने के बाद आप शॉर्टेस्ट साइड ऑफ द हिजाब को लेंगे एंड अपने अबाए, शर्ट, स्क्रब या लैब कोट में टक इन कर लें। नाउ आप लॉन्गर साइड ऑफ द हिजाब को अपने फुल हेड के अराउंड रैप कर लें। ये याद रहे कि नेक साइड पे ये थोड़ा सा ओपन हो। अब आप सेफ्टी पिन या नो स्नैक पिन की हेल्प से दोनों साइड्स के लूज एंड सिक्योर कर लें। नो स्नैक पिन्स बेसिकली पेयर शेप्ड पिन्स होती हैं जिसकी वजह से आपके लॉन हिजाब्स में होल नहीं होता। तो फिर इस तरह से हमारा हिजाब स्टाइल रेडी हो जाता है। ये हिजाब स्टाइल स्टेथोस्कोप, ग्लासेस, मास्क हर चीज़ के लिए सूटेबल है। प्लस इसमें आपको गर्मी भी नहीं लगेगी क्योंकि ये नेक साइड से ओपन है। अब आप इजीली अपना स्टेथोस्कोप वेयर कर सकती हैं इस हिजाब स्टाइल के बाद और इससे आपका हिजाब स्टाइल ख़राब भी नहीं होगा। आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अल्लाह हाफिज़।